ही सलात व सलाम ने रब ताला से मांग कर हरी पी ली और हजूर पाकर सलात व सलाम ने दुआ फरमाई के बारी ताला एक वक्त की रोटी देना एक की न देना अगर हुजूर हजूर पाकर सलात व सलाम चाहते तो ओहद पहाड़ सोने का बनकर आपके साथ चलता लेकिन हज़ूर पाकर ले ही सलात व सलाम ने माल दौलत के साथ मोहब्बत नहीं फरमाई बल्कि आकाकनी मरे ही सलात व सलाम ने गुरबत को पसंद फरमाया और अगर अमीरी माल व दौलत ये कोई अच्छी चीज़ होती अगर इसे प्यार करना इसको संभाल के रखना अच्छा होता तो यकीन जाने सबसे ज़्यादा माल और दौला जो है हज़ू पाकर ही सलात सलाम के पास होता लेकिन नहीं हज़ूर पाकर ही सलात सलाम ने गुरबत पसंद फरमाई और दुआ फरमाई के बारी ताला मुझे गरीबी आता फरमा और ये भी हकीकत बात है कि जब बंदे के पास वसाइल मुख्तसर हो जब बंदे के पास माल और दौलत ज़्यादा ना हो तो उसकी लो जो है वो रब तला से लग जाती है जब भी कोई परेशानी आती है जब भी कोई मसाला बनता है तो सीधा रब के दर पर आ जाता है तो गुर्बत मेरे नबी पाक रही सलात सलाम ने दुआ में मांगी और हजूर पाकर सलात सलाम को बहुत पसंद है और जितना भी गरीब है जितना भी गुरबत में है उनको खुश होना चाहिए कि हम वो ज़िंदगी बसर कर रहे हैं जिसको हज़ूर पाकड़ी सलात व सलाम ने पसंद फरमाया है यह हदीसी मुबारक है कि हज़रत सैदना उम्र फारूक रदील्ल तब आपके दौर में जैतून सस्ता था आजकल तो महंगा है लेकिन उस वक्त सस्ता था जैतून और हज़रत सैद उमर फ़ारूक रदील्ल तक आप जैतून नहीं इस्तेमाल करते थे खाने में आप घी का इस्तेमाल करते थे तो क्या हुआ कि एक दफ़ा वहाँ पर कहत पड़ा और तिजारत में बहुत नुकसान हुआ जिसकी वजह से घी की कीमत बढ़ गई और किल्लत बहुत ज़्यादा हो गई और मैसर नहीं था कि हज़र उमर फ़ारूक रदील आपने घर में जैतून ले आके दिया तो आपके घर वालों ने पूछा कि मोमिनीन ये जैतून कैसे इस्तेमाल करेंगे आप चलो हम तो खा लेंगे हम बर्दाश्त कर लेंगे लेकिन आपने तो कभी खाया नहीं तो अमीरमिन आप कैसे बर्दाश्त करेंगे हजरत सैदन अमीरमिन सैदन उमर फारूक रतल्ला तब ने को, आपने आगे से जवाब दिया कि मेरे बच्चे भी खा लेंगे मैं भी खा लूँगा तो ये रिवायत के अल्फ़ाज़ हैं जिसका मफ़ूम है कि कुछ दिन जैतून इस्तेमाल के बाद अमीराम के पेट में ना आवाज़ें आना शुरू हो गई अब एक बंदा जिसने एक चीज़ को सारी ज़िंदगी खाया ही नहीं फिर उसको खानी पड़ जाए और मुसलसल खानी पड़ जाए तबीयत तो ख़राब होनी है तो हजरत सैदना उम्र फारूक रद्ला तब ने जब पाँच से छः दिन जैतून का खाना इस्तेमाल किया तो आपका पेट ख़राब हो गया आवाज़ें आने लग गई तो हजरत सैदा उम्र फारूक रद्ल त आप अमीरमिन अमीराममोमिन आज के हमारे इस दौर में आप देख लें जैसे हमारा वज़ी अजम है या सदर है रियाया का हकम है वैसे अमीराम आपने अपने पेट को मुखातब करते हुए फरमाया अपने पेट से बातें कर रहे हैं तो जितना मर्ज़ी शोर मचा तो जितना मर्ज़ी शोर कर ले, मिलना तुझे जैतून नहीं है घी तुझे उस वक़्त मिलेगा जब मेरे नबी पाक पागरी सलात व सलाम की सारी उम्मत को घी मुहैया होगा उससे पहले नहीं मिलेगा तो साहिब ज़रा इस हदीस मुबारक के साथ अपने आप को दौड़ाएं ना इस ज़माने में देखें ना कि आज के हमारे माशरे में क्या हो रहा है हम ठीक है जी खुद खा लिया खुद अच्छा पहन लिया ठीक है हमें क्या हजरत जो जैसे होता रहे जो जैसे करता रहे हमें क्या किसी से